इतनी खुशबू आ रही है, भूख डबल हो गई। पहला कौर और दिल, एक बार खा लो फिर रोज याद आएगा। खाने का असली मज़ा तो यही है। वाह, चिकन इतना जूसी और चावल बिल्कुल परफेक्ट। आपको चिकन चावल पसंद है या बिरयानी? तो हमें कमेंट में बताएं अगली बार क्या टेस्ट करूं। दोस्तों, ये है असली दिल का दावत, चिकन चावल। अरे यार, खाने का असली मज़ा तो यही है। जिस चीज़ को चिकन चावल पसंद है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो जल्दी जल्दी लाइक मारो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो मेरे वीडियो को। थैंक यू।